मॉर्निंग बच्चों, SVM सीनियर सेकेंडरी स्कूल की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। आज हम क्लास यूकेजी सब्जेक्ट अपना इंग्लिश है और टॉपिक रहेगा साउंड ऑफ आई की साउंड करेंगे। ठीक है बच्चों, तो यहाँ कर रहे हैं अपने, यहाँ मैंने लिखा पी, इसके बाद लिखा बी, इसके बाद लिखा टी डब्लू, इसके बाद लिखा एस। इनको क्या है, आई से IN से मिलाना है। मैंने बीच में क्या लिखा है, IN, इन। ठीक है, तो यहाँ इसको इससे मिलाना है, P को IN से, तो क्या बन गया PIN, पिन, PIN, पिन। इसके बाद बी को आई और इन से एन से मिलाना है, तो BIN, बिन। क्या बन गया BIN। इसके बाद टी है, तो टी को किससे मिलाना है, इन से, TIN, टिन, TIN, टिन। इसके बाद डब्लू को किससे मिलाना है, इन से, तो क्या बनेगा WIN, विन। इसके बाद एस को इन से मिलाना है, तो क्या बना SIN, सिन। ठीक है, तो एक बार दोबारा देखो, P को किससे मिलाया, इन से मिलाया, तो PIN, पिन। B को इन से मिलाया, तो BIN, बिन। T को इन से मिलाया, तो क्या बनेगा TIN, टिन। इसके बाद W को इन से मिलाया, तो WIN, विन। S को इन से मिलाया, तो क्या बनेगा SIN, सिन। फिर एक बार दोबारा करेंगे, PIN, पिन, BIN, बिन, TIN, टिन, WIN, विन, SIN, सिन। ये आपकी साउंड ऑफ आई होगी। इसके बाद क्या करेंगे, बिटवीन यानी कि बीच के शब्द, बीच में क्या आएगा, तो यहाँ मैंने लिखा, पहले बड़ी ए बी से करते हैं, ए और बीच यहाँ लिखा C, तो बीच में क्या आएगा, ए के बाद क्या आता है B, तो यहाँ क्या आएगा B। इसके बाद आज बीच में खाली स्थान छोड़ा, फिर J, इसके बाद RT, U के बाद W, तो इनके बीच में क्या आएगा, H के बाद H और J के बीच में क्या आता है I। इसके बाद R के बाद S, यानी कि R और T के बीच में क्या आएगा S। U के बाद U और W के बीच में क्या आएगा V। ठीक है, इसके बाद मैंने लिखा X खाली स्थान Z, तो X और Z के बीच में क्या आता है Y। इसके बाद इसी प्रकार अपने छोटी ABC देखेंगे, ये बड़ी थी। मानो मैंने लिखा B खाली स्थान D, इसके बाद G खाली स्थान I, इसके बाद R खाली स्थान T, इसके बाद लिखा मैंने V खाली स्थान X, इसके बाद लिखा मैंने C खाली स्थान E। तो इनके बीच में क्या आएगा ये बताना है। B और D के बीच में क्या आता है C, छोटा है ना, तो अपने भी छोटे लिखेंगे। G और I के बीच में H, इसके बाद R और T के बीच में क्या आता है S, इसके बाद V और X के बाद क्या आता है W, B और X के बीच में क्या आएगा W, इसके बाद C और E के बीच में क्या आता है D। तो ठीक है बच्चों, ये आप अपने नोटबुक में ऐसे लिखोगे। एक बार इसको दोबारा देखो, A और C के बीच में क्या आएगा B,
एच और जे के बीच में क्या आएगा आई, आर और टी के बीच में क्या आएगा एस, यू और डब्ल्यू के बीच में क्या आएगा वी, एक्स और जेड के बीच में क्या आएगा वाई। इसके बाद बी, ये इधर बड़ी थी इधर छोटी है, बी और डी के बीच में क्या आता है सी, जी और आई के बीच में क्या आता है एच। इसके बाद आर और टी के बाद बीच में क्या आएगा एस, वी और एक्स के बीच में क्या आता है डब्लू, सी और ई के बीच में क्या आता है डी। ठीक है, तो ये एक बार अब दोबारा देखोगे साउंड ऑफ आई, पी आई एन पिन, बी आई एन बिन, टी आई एन टिन, डब्लू आई एन विन, एस आई एन सिन। ये आप अपनी नोटबुक में सुंदर सुंदर राइटिंग में लिखोगे भी और याद भी करोगे। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।